Hello students, welcome to EduEd, Education Anytime. In this video we will solve exercise 1.5. Question 1 mein diya hua hai. Classify the following numbers as rational and irrational. So first part dekhiyega, kyunki this number is 2 minus root 5. 2 is rational number and root 5 is irrational number. So this is the difference of rational number and irrational number. So this number is irrational number. Second part की बात करें तो second part को simplify कर सकते हैं हम. 3 plus root 3, root 23 minus root 23, so it is root 23 से root 23 irrational number cancel हो जाएगा, so it is 3 and 3 is rational number. So this number will be rational number. Third part की बात करें, third part को simplify कर लेते हैं. It is equal to 2 root 7 upon 7 root 7. 7 ये आ जाता है 2 by 7 and this is a rational number. It is in p by q form where q is not equal to 0. So this number will be rational number. 1 by root 2 की बात करें, 1 is the rational number and root 2 is the irrational number. So this is the division of rational number and irrational number. So this will be irrational number, IRN. Fifth part को देखते हैं. Fifth part में 2, this is 2 into pi. So 2 is rational number and pi is irrational number. So the result of product of rational number and irrational number will be irrational number. So 2 pi will be irrational number. Second question mein diya hua hai, simplify each of the following expressions. Part 1 karte hain pehle. 3 plus root 3, 2 plus root 2. Isko hum further likh sakte hain. 3 multiplied by 2 plus root 2 plus root 3 multiplied by 2 plus root 2. So, इसको further हम लिख सकते हैं, 3 into 2 is 6. So, 3 into 2 plus 3 into root 2 plus root 3 into 2 plus root 3 into root 2. So, इसको हम लिख सकते हैं, 3 into 2 is 6. 6 plus 3 under root 2 plus under root 3 into 2 को 2 root 3 लिख सकते हैं. So plus root 3 into root 2, it is, देखेगा, root 3 into root 2 is under root के अंदर 3 into 2. So it is root 6, तो इसको हम root 6 लिख सकते हैं. So यह answer होगा. Now second part में 3 plus root 3 and 3 minus root 3. So, ये a plus b, a minus b की form में, इसको हम a square minus b square की को लिख सकते हैं. So, it is 3 square minus root 3 का square. So, it will be 3 square is 9 and root 3 square is 3. So, the answer is 6. So, क्योंकि देखेगा a minus b, a plus b होता है, a square minus b square. तो, ये formula हम use कर सकते हैं, identity. नेक्स्ट में हम आइडेंटिटी यूज करेंगे, a plus b का होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस 2ab. सो थर्ड पार्ट, रूट 5 प्लस रूट 2 का होल स्क्वायर इज इक्वल टू रूट 5 का स्क्वायर प्लस रूट 2 स्क्वायर प्लस 2 अंडर रूट 5 अंडर रूट 2. इसको हम लिख सकते हैं, रूट 5 का स्क्वायर इज 5 प्लस रूट 2 का स्क्वायर इज 2 एंड 2 अंडर रूट के अंदर 5 और 2 आ जाएंगे. तो फाइनली हम कह सकते हैं, इट इज इक्वल टू 5 प्लस 2 इज 7 प्लस 2 अंडर रूट 10. फोर्थ पार्ट इज अंडर रूट 5 माइनस अंडर रूट 2, दूसरे ब्रैकेट में अंडर रूट 5 प्लस अंडर रूट 2. तो a माइनस बी, a प्लस बी की फॉर्म में है, इसको हम लिख सकते हैं a का स्क्वायर माइनस b का स्क्वायर. सो रूट 5 का स्क्वायर होता है 5 और रूट 2 का स्क्वायर इज 2. सो आंसर इज 3. क्वेश्चन 3 दिया हुआ है,
Recall pi is defined as the ratio of the circumference, say C, of the circle to its diameter, say D. So pi is equal to C by D. This seems to contradict the fact that pi is irrational. So how will you resolve this contradiction? So see, this pi is equal to C by D. So pi is irrational number. This is irrational number. So we can say either this C will be rational or irrational. If this C is rational number, so D can be irrational number, or C is irrational number, D may be rational number. So as there is no contradiction, as either C or D means circumference or diameter, so either C or D is irrational, and hence we can say quotient of this rational and irrational means rational divided by irrational, or irrational divided by irrational, answer is irrational. So hence pi is an irrational number. Represent under root 9.3 on the number line. तो इसके लिए देखेगा under root 9.3 को हमने represent करना है. So यानी 9.3 को सबसे पहले हम क्या करेंगे, 9.3 length की एक line construct करेंगे. Let this line is 9.3 centimeter suppose. So A point and this point is B. Further हम B इस line को AB को extend करेंगे up to C, और इस तरह से extend करेंगे कि BC is equal to 1 centimeter. So BC को हमने 1 centimeter ले लिया. अब हमने देखेगा AC का हमने perpendicular bisector draw करना है, यानी AC को अगर हम C से हाफ डिस्टेंस से ज़्यादा या आर्क लगाएंगे, इसी तरह से A से आर्क लगाएंगे उसी को मानते हुए. सो ये मीन्स हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर लिया. ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इस AC को मिड पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगा. सो लेट दिस पॉइंट इज़ O. सो दिस पॉइंट इज़ O. मिड पॉइंट हमने फाइंड कर लिया. अब हमने इस O से A रेडियस, यानी O A रेडियस का एक सेमी सर्कल ड्रॉ करना है. तो O A रेडियस का सेमी सर्कल हमने ड्रॉ कर देना है. ये सेमी सर्कल ड्रॉ हो गया. O A विल बी इक्वल टू O C. सो O से हमने O A रेडियस का एक सेमी सर्कल ये ड्रॉ किया. अब B से एक परपेंडिकुलर लाइन हमने, यानी B पॉइंट B से B के थ्रू जो कि AC के परपेंडिकुलर होगी, एक लाइन ड्रॉ करनी है जो कि इस सेमी सर्कल को D पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी. लेट दिस पॉइंट इज D. नाउ दिस लेंथ BD विल बी अंडर रूट 9.3. सो दिस लेंथ विल बी 9.3. अंडर रूट 9.3. अब हमने बी डी रेडियस, यानी बी को सेंटर मानते हुए बी डी रेडियस का, और इस ए सी लाइन को हमने थोड़ा आगे बढ़ाया, और ये बी डी रेडियस का, यानी बी को सेंटर मानते हुए हमने बी डी रेडियस का एक डी से जाता हुआ एक आर्क ड्रॉ करेंगे. ये आर्क इस लाइन को AC जो हमने एक्सटेंड की हुई है, इस लाइन को E पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगा. अब BD विल बी इक्वल टू BE, क्योंकि ये रेडियस है, और इट विल बी इक्वल टू अंडर रूट 9.3. सो ये नंबर लाइन पर जो BE होगा, दिस BE विल बी अंडर रूट 9.3. सो इस तरह से हमने अंडर रूट 9.3 को इस नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर लिया. This is number line.
Now question 5, racionalize the denominator of the following. So part 1 करते हैं पहले, denominator को racionalize करना है, तो इसको हमने root 7 से racionalize कर देते हैं. So it will be equal to root 7 into 1 is root 7 upon a root 7 into root 7 is 7. Part 2 is 1 upon under root 7 minus under root 6. देखिएगा दोनों डिनोमिनेटर में दो इरेशनल नंबर है, दोनों के बीच में माइनस साइन इज देयर. सो हमने इसके अपोजिट साइन प्लस, यानी नंबर जिसे रेशनलाइज करना है वो नंबर होगा अंडर रूट 7 प्लस अंडर रूट 6. सो अंडर रूट 7 प्लस अंडर रूट 6 से हम इसको रेशनलाइज कर देते हैं. ऐसा करने से क्या होगा, नीचे जो डिनोमिनेटर है वो a माइनस बी ए प्लस बी की फॉर्म में आ गया. तो इसमें फॉर्मूला आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, ए माइनस बी ए प्लस बी इजक्वल टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. सो ये हो जाता है, न्यूमरेटर हो जाएगा अंडर रूट 7 प्लस अंडर रूट 6 वन से मल्टीप्लाई होने के बाद, एंड इट इज अंडर रूट 7 का स्क्वायर माइनस अंडर रूट 6 का स्क्वायर. So the answer is under root 7 minus under root 6 upon root 7 ka square is 49 and root 6 ka square is 36. Isko thoda aur further simplify kar lete hain. So it is root 7 minus root 6 and 49 minus, dekhega, root 7 is 7. So 49 galat likha hua hai. Root 7 ka square will be 7 nahi hai. It is, so it is 7 and it is 6. So 7 minus 6 is equal to 1. So आंसर जो होगा फाइनली रूट 7 माइनस रूट 6 होगा. क्वेश्चन 3 करते हैं, पार्ट 3. आप 1 अपॉन अंडर रूट 5 प्लस अंडर रूट 2, तो इसी तरीके से इसको हमने रेशनलाइज करना है. अंडर रूट 5 प्लस अंडर रूट 2 के लिए, डिनोमिनेटर के लिए अंडर रूट 5 माइनस अंडर रूट 2 से रेशनलाइज करना पड़ेगा. तो ऐसा करने से ये फॉर्म चेंज हो गई इसकी, ऊपर न्यूमरेटर आ गया अंडर रूट 5 माइनस अंडर रूट 2 और नीचे a प्लस बी ए माइनस बी की फॉर्म में आ गया. सो इट इज ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर मीन्स रूट 5 का स्क्वायर माइनस रूट 2 का स्क्वायर. सो दिस इज इक्वल टू रूट 5 माइनस रूट 2 डिवाइडेड बाई रूट 5 का स्क्वायर इज 5, रूट 2 का स्क्वायर इज 2. सो फाइनली आंसर इज रूट 5 माइनस रूट 2 अपॉन 5 माइनस 2 इज 3. सो दिस विल बी द आंसर. फोर्थ पार्ट करते हैं. फोर्थ पार्ट में दिया हुआ है 1 अपॉन अंडर रूट 7 माइनस 2. सो इसको हम रेशनलाइज करेंगे, यानी अंडर रूट 7 इज इरेशनल एंड 2 इज रेशनल. इसके बीच में माइनस साइन है तो हमने प्लस साइन लेना पड़ेगा, यानी अंडर रूट 7 प्लस अंडर रूट 7 प्लस 2 से रेशनलाइज करेंगे. तो ऐसा करने से नीचे फॉर्म चेंज हो गई और ये देखिएगा रूट 7 प्लस 2 आ जाएगा ऊपर, और नीचे a माइनस बी ए प्लस बी आइडेंटिटी यूज करेंगे, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, इट इज रूट 7 का स्क्वायर माइनस 2 का स्क्वायर. सो ये आ जाता है रूट 7 प्लस 2 डिवाइडेड बाई रूट 7 का स्क्वायर इज 7, 2 का स्क्वायर इज 4. सो फाइनली आंसर इज रूट 7 प्लस 2 डिवाइडेड बाई 7 माइनस 4 इज 3. थैंक यू. Keep watching our YouTube channel Eduate Education Anytime. If you feel it is beneficial for you and your friends, please subscribe, like and share it. Press the bell icon to get latest updates and notifications. We also provide online and offline classes.